देखिए इस वीडियो में काजल राघवानी खेसारी लाल यादव के लिए क्या बोल दी। सारी जी ने जो वर्ड बोला है कि मैंने उसको धोखा दिया है, तो क्या वो मुझसे शादी करने वाले थे, उनसे पूछिए। उसके बाद से जो ट्रोल करना स्टार्ट किया, उसके बाद से मुझे गाली गलौज गालियां दिलवाना स्टार्ट किया। और मैं बिहार से नहीं हूँ, मैं गुजराती हूँ और मेरा करियर मेरी कर्म भूमि है ये, और मैंने अपना करियर यहाँ पे बहुत मेहनत से बनाया। और मुझे धमकाया गया उस टाइम, मतलब 3-4 साल पुरानी बात हो गई। तब फिर बाद में करियर है और फैमिली चलाना है, सबको सपोर्ट मेरा ही एक है। तो उस टाइम शायद मैं दब गई, डर के दब गई, बिकॉज मेरा कोई सपोर्टर यहाँ पे नहीं था।